हेलो, वेलकम टू टी2 फूड्स। टी2 फूड्स में आपका स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, मानसून का मौसम चल रहा है, तो मैंने सोचा क्यों ना कुछ पकौड़े बनाए जाए। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ पनीर के बहुत ही टेस्टी से पकौड़ों की रेसिपी, जो कि बहुत ही जल्दी बन जाते हैं और इन्हें आप स्टार्टर में भी सर्व कर सकते हैं। तो आइए पनीर के टेस्टी से पकौड़े बनाना स्टार्ट करते हैं। तो पकौड़े बनाने के लिए सबसे पहले हम चटनी बनाएंगे। चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर हाफ कप हरा धनिया लिया है और उसका हाफ पुदीना लिया है और हाफ टी स्पून शुगर लिया है, हाफ टी स्पून क्यूमिन पाउडर लिया है। आपके पास अगर नहीं है तो आप रोस्टेड क्यूमिन का भी यूज कर सकते हैं। सॉल्ट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और ग्रीन चिलीज भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। 5 से 6 करी पत्ता है, 1 टेबल स्पून पीनट है, 2 टेबल स्पून कर्ड और थोड़ा सा जिंजर और 1 से 2 पिंच हींग। अभी हम एक मिक्सर का जार लेंगे, उसमें पीनट्स ऐड करेंगे, शुगर ऐड करेंगे, जिंजर ऐड करेंगे, सॉल्ट ऐड करेंगे और इनको ग्राइंड करेंगे। तो ये ग्राइंड हो चुका है। अभी हम इसमें हरा धनिया ऐड करेंगे, पुदीना ऐड करेंगे, ग्रीन चिलीज ऐड करेंगे, क्यूमिन पाउडर ऐड करेंगे, सॉल्ट ऐड करेंगे, करी पत्ता ऐड करेंगे, कर्ड ऐड करेंगे और 1 से 2 टेबल स्पून पानी ऐड करेंगे। अभी हम इनको ग्राइंड कर लेंगे अच्छे से। तो आप देख सकते हैं चटनी हमारी ग्राइंड हो चुकी है। अभी हम इसको एक बोल में निकाल लेंगे। तो चटनी को मैंने एक बोल में निकाल लिया है। अभी हम चलते हैं आगे के प्रोसेस पे। अभी हम एक बाउल लेंगे, उसमें हाफ कप बेसन ऐड करेंगे, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे और 1/4 टीस्पून टर्मरिक पाउडर ऐड करेंगे, 1 टीस्पून रेड चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे या फिर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, 1 टीस्पून चाट मसाला ऐड करेंगे, 1 टीस्पून कोरिएंडर पाउडर ऐड करेंगे और 2 टेबल स्पून हरा धनिया ऐड करेंगे, 1 से 2 पिंच हींग ऐड करेंगे। अभी हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके थिक बैटर बना लेंगे। तो बैटर हमारा रेडी हो चुका है। हमें ये कंसिस्टेंसी रखनी है बैटर की। अभी हम इसे साइड में रख देंगे। यहाँ पर मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है, इनको पीसेस में कट कर लेंगे इस तरीके से। अभी हम इन्हें बीच में से भी इस तरीके से कट कर लेंगे। तो सारे पीसेस को मैंने कट कर लिया है। अभी हम सारे पीसेस में इस तरीके से चटनी लगाएंगे। आप यहाँ पर केचप या शेजवान चटनी भी लगा सकते हैं। तो कुछ पीसेस में मैं यहाँ पर टोमेटो केचप लगा रही हूँ और कुछ में शेजवान सॉस भी लगा रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर सारे पीसेस में चटनी लगा ली है। अभी हम पनीर के पीसेस को बैटर में डालेंगे और इस तरीके से कोट कर लेंगे। अभी हम चलते हैं फ्राई करने के प्रोसेस पे। तो फ्राई करने के लिए हम एक कढ़ाई रखेंगे और उसमें ऑयल डालेंगे। अभी मैं इसमें हाफ टेबल स्पून नमक ऐड कर रही हूँ। तो नमक ऐड करने से क्या होगा, पकौड़े जो है हमारे ऑयल एब्जॉर्ब नहीं करेंगे। तो ये बहुत ही अच्छा टिप है, आप इसे जरूर ट्राई करें। अभी हम इसमें थोड़ा सा बैटर ऐड करके चेक करेंगे कि ऑयल हमारा गर्म हुआ है कि नहीं। आप देख सकते हैं ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अभी हम इसमें पनीर के पीसेस ऐड करेंगे। तो मैंने पनीर के पीसेस को ऐड कर दिया है। अभी हम इनको चारों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो बहुत ही जल्दी ये फ्राई हो जाते हैं, इनमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो पनीर के पकौड़े हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अभी हम इन्हें एक टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे ताकि इनमें जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। बाकी के पीसेस को भी हम इसी तरीके से ऐड कर देंगे ऑयल में और चारों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो देखिए ये फ्राई हो चुके हैं। अभी हम इन्हें भी एक टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे। तो पनीर के टेस्टी पकौड़े एकदम रेडी हो चुके हैं। थोड़ा सा हम इस पे चाट मसाला स्प्रिंकल करेंगे। आप इन्हें ग्रीन चटनी के साथ और टोमेटो केचप के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो आप ये पनीर के पकौड़े बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट करके बताइए आपको ये कैसे लगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। एक बार फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू फॉर वॉचिंग।